गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम काजल एंड आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी अपनी सेकंड कुकिंग वीडियो। सो फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों ने मुझसे पिछली बार रिक्वेस्ट किया था कि मैं कोई वेज रेसिपी लेके आऊँ, क्योंकि मैंने पिछली बार एग रिलेटेड वीडियो लेकर आई थी। सो फ्रेंड्स, मैं आज लोगों के साथ अपनी वेज पुलाव शेयर करूँगी, जो कि बहुत इजी है बनाना। आई नो सब लोगों ने खाई भी है, बनाई है, सुना भी है, लेकिन ये थोड़ी मैंने डिफरेंट तरीके से बनाई है। सो फ्रेंड्स, अगर आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा। सो फ्रेंड्स, लेट्स चेक द वीडियो। सो फ्रेंड्स, हमें राइस पुलाव बनाने के लिए 1 बाउल पोटैटो चाहिए, 1 बाउल अनियन, 1 बाउल टोमेटो एंड उसके बाद सॉल्ट लेंगे हम अपने टेस्ट के हिसाब से, जीरा लेंगे, गरम मसाला, थोड़ी सी हल्दी, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर एंड फ्रेंड्स मैंने यहाँ थोड़ी सी हरी मिर्च ली है एंड उसके बाद मैं ले रही हूँ लहसुन अदरक पेस्ट एंड थोड़ा सा अलग से लहसुन भी ले रही हूँ मैं यहाँ पर। एंड फ्रेंड्स, उसके बाद मैंने राइस भिगोए हुए थे, तो हम इसी को बनाते हैं। चलिए, तो फ्रेंड्स हम यहाँ थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे और उसे थोड़ा गर्म करने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, उसके बाद हम 1 चम्मच जीरा डाल देंगे, इसको थोड़ा सा गर्म होने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, उसके बाद जब ये थोड़ा सा लाइट ब्राउन हो जाए, उसके बाद हम 1 कप जो हमने अनियन लिया था वो डाल देंगे हम। देन इसको हम सॉटे करेंगे अच्छे से। देखिए फ्रेंड्स, ये लाइट ब्राउन हो रहा है। उसके बाद हम अदरक लहसुन का जो हमने पेस्ट दिया था वो हम इसमें डाल देंगे। और फिर से हम इसे सॉटे करेंगे। थोड़ा और पकाने के बाद इसको हम इसमें टोमेटो डाल देंगे और हमें गैस स्लो में रखकर इसको पकाना है और सॉटे करिए आप। फ्रेंड्स, जब ये थोड़े गलने लगे उसके जस्ट बाद ही इसमें हम अपने स्पाइसेस डाल देंगे, लाइक हल्दी, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर। इसके बाद फ्रेंड्स हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और स्लो गैस पे पकाएंगे। और आप इसमें नमक डाल देना तब। इसके बाद फ्रेंड्स हम इसे सॉटे करेंगे अच्छे से। फ्रेंड्स, मैं यहाँ थोड़ी सी मिर्ची डाल रही हूँ इसमें, स्पाइस के लिए, तीखी के लिए। इसके बाद हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये चिपके नहीं। फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारी ग्रेवी तैयार है। इसके जस्ट बाद हम इसमें जो हमारे पोटैटोज हैं वो डाल देंगे। अब इसे फिर से हम सॉटे करेंगे। फ्रेंड्स, पोटैटो थोड़ा टाइम लेते हैं पकने में। आप इसमें पानी डालकर इसे स्टीम कर लीजिएगा स्लो गैस पर। देन ये तैयार हो जाएंगे, पक जाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर कुछ चावल पहले से बना के रख दिए थे एंड अब मैं इसको इसमें डाल दूँगी। इसके ऊपर हमने जो इसके ऊपर हमने जो मिक्सचर तैयार किया था, हम इसके ऊपर उसकी प्लेटिंग कर देंगे, सॉरी इसके ऊपर अच्छे से लगा देंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने मिक्सचर बनाया था, इसको मैंने आधे चावलों के ऊपर अच्छे से डालकर मिक्स कर दिया है एंड हम इसके ऊपर अब एक और
एंड इसके ऊपर हम एक और लेयर डालेंगे राइस की। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इसके ऊपर सारा मिक्सचर डाल दिया है जितना भी था हमारा, और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप देख ही सकते हैं हम इसके ऊपर थोड़ा सा लाइम भी डाल देंगे। आपके लिए ऑप्शनल है, आप अगर नहीं चाहते तो मत डालना, बट मैं इसलिए डाल रही हूँ, इससे थोड़ा सा टेस्ट बढ़ जाएगा इसमें। सो फ्रेंड्स हमारी राइस पुलाव तैयार है एंड आप इसे दही के साथ भी खा सकते हैं या फिर चटनी के साथ भी। सो फ्रेंड्स आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा एंड फ्रेंड्स प्लीज़ आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपी है और इजी भी है बनानी। एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट द बेल आइकन टू get notified about my latest videos and updates. So friends, that's for today. We will meet in the next video. Till then, bye.